बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सुबह पंजाब में बारिशों का ज़बरदस्त सिलसिला अब तकरीबन ख़त्म हो चुका है, लेकिन बारिशों का दूसरा और ज़्यादा ताकतवर कम दबाव आज शाम या रात से सुबह के तमाम अजला में असरअंदाज होगा और हफ्ता के रोज़ तक जारी रहेगा। इस दौरान किन किन शहरों में बारिशें, यालाबारी और शदीद मौसमी हालात का खदशा है, इस हवाले से महकमा मौसमियात की ताज़ा तरीन रिपोर्ट हाजिर है। लिहाजा वीडियो को पूरा देखें और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक शेयर कर दें। बहुत शुक्रिया। महकमा मौसमियात की ताज़ा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक इस वक्त अक्सर मकामात पर मतला बरआलूद है, जबकि बारिशों का नया और पहले से काफ़ी ज़्यादा ताकतवर सिलसिला कम दबाव की शक्ल में आज शाम से असरअंदाज होना शुरू हो जाएगा। आज शाम या रात से हफ्ता के दौरान डेरा गाजी खान, मुल्तान, लिया, जंग, फैसलाबाद, रहीम यार खान, बहावलपुर, बहावल नगर, ओकाड़ा, साहिवाल, पाकपतन, टोबा टेक्सिंग समेत सुबह पंजाब के तमाम वस्ती और जनूबी इलाकों में दरमियानी से तेज़ बारिशों, जबकि कुछ इलाकों में गरज चमक के ताकतवर तूफान के बाइस शदीद बारिश और यालाबारी का इम्कान है, जिससे नशीबी इलाके ज़रिया बने आ सकते हैं। बारिशों का ज़्यादा फोकस पंजाब के शुमाली और शुमाल मशरकी इलाकों पर होगा, जिसके बाइस आज शाम या रात से इतवार के सुबह के तक इस्लामाबाद, मरी, अटक, चकवाल, गुजरांवाला, गुजरात, सियालकोट, नारोवाल, शकरगढ़, मंडी, बहाउद्दीन, जेहलम, लाहौर, सरगोदा समेत तमाम भलाई और शुमाली इलाकों में तेज़ बारिशों का इम्कान है, जबकि बाज़ इलाकों में मूसलाधार बारिशें होंगी। इस सिस्टम के दौरान शुमाल मशरकी पंजाब में गरज चमक के ताकतवर तूफान बन सकते हैं। खसूसन इस दौरान लाहौर और गुजरांवाला डिवीज़न में जुम्मा और हफ्ता के रोज़ गरज चमक के बादल बनेंगे, जो इन इलाकों में शदीद तूफ़ानी बारिश और बाज़ मकामात पर यालाबारी और आसमानी बिजली गिरने का बायस बन सकते हैं। लिहाजा इस दौरान एहतियात करें। गुजरांवाला, सियालकोट, नारोवाल, शकरगढ़, जेहलम, लाहौर, खारियाँ, गुजरात, लाहौर, गुजर खान, चकवाल, अटक के नशीबी इलाके ज़रिया आने का इम्कान है, जबकि मरी में इस दौरान शदीद बर्फबारी होगी। मौसम की मज़ीद अपडेट्स के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर करें और बेल आइकन बटन को भी प्रेस कर लें। अल्लाह हाफ़िज़।